3। तो हेलो गाइस, तो फिर से ला चुके हैं आपके लिए एक और मिनी कूलर। जो मिनी कूलर है वो है इको कूल कंपनी का। एंड उसकी हाइट की बात करते हैं तो 3 फुट उसकी हाइट है। एंड जैसे देखने को मिलता है ये कूलर है वो। एंड इसकी मोटर की बात करते हैं तो मोटर मिलती है आपको, इसकी 110 मोटर है 3 स्पीड। एंड उसके आरपीएम की बात करते हैं तो 1400 आरपीएम है, 50 वाट की मोटर है। एंड पंप की बात करते हैं तो पंप मिलती है आपको 25 वाट की, वो 4 फुट तक पानी उठा सकती है। एंड बात करते हैं इसके प्राइस की, तो प्राइस होने वाला है इसका 3500 रुपये। एंड ये 3500 रुपये में काफ़ी बढ़िया कूलर है। अगर ये आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। एंड अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। एंड मिलते हैं अगली वीडियो में आपसे।